Method of valuation of goodwill. In this, we are taking first method, average profit method. Goodwill under average profit method can be calculated either by simple average profit method और वेटेड एवरेज प्रॉफिट मेथड। हम दो तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं, सिंपल प्रॉफिट मेथड, सिंपल एवरेज प्रॉफिट मेथड से, या फिर वेटेड एवरेज प्रॉफिट मेथड से। तो एवरेज प्रॉफिट मेथड के अंदर दे आर टू मेथड, सिंपल एवरेज प्रॉफिट मेथड एंड वेटेड एवरेज प्रॉफिट मेथड। फर्स्ट वी विल अंडरस्टैंड सिंपल एवरेज प्रॉफिट मेथड। तो अंडर दिस मेथड वी कंसिडर द नॉर्मल प्रॉफिट ऑफ द लास्ट कंसिडर्ड ईयर्स ऑफ अ फर्म। किसी भी फर्म के कुछ लास्ट ईयर्स के प्रॉफिट को हम बेस मान लेते हैं, नॉर्मल प्रॉफिट को, और उस नॉर्मल प्रॉफिट का एवरेज निकालकर हम अपना वैल्यूएशन ऑफ गुडविल करते हैं। तो यहाँ पर जो गुडविल निकलती है उसका फॉर्मूला है गुडविल इक्वल्स टू एवरेज प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ ईयर्स परचेज। हमें अपने एवरेज प्रॉफिट को मल्टीप्लाई करना है नंबर ऑफ ईयर्स परचेज से। अब एवरेज प्रॉफिट कैसे निकलेगा? एवरेज प्रॉफिट को कैलकुलेट करने के लिए हमें कुछ ईयर्स कंसीडर करने होंगे, वो हमें क्वेश्चन बताएगा कि हमें कितने ईयर्स लेने हैं। तो हमें नॉर्मल प्रॉफिट लेना है उन ईयर्स का, नॉर्मल प्रॉफिट्स ऑफ considered years divided by number of that considered years। हमें जो भी ईयर बताए जाएंगे, स्पेसिफाई किए जाएंगे, हम उन ईयर्स का नॉर्मल प्रॉफिट लेंगे और उन्हें डिवाइड कर देंगे उन्हीं नंबर ऑफ ईयर्स से। इस तरह से हम अपना एवरेज प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे। अब ये नॉर्मल प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट होगा ये हम अभी आपको बताते हैं। पहले हम नंबर ऑफ ईयर्स परचेज पे ध्यान देते हैं। नंबर ऑफ ईयर्स परचेज क्या है? नंबर ऑफ ईयर्स परचेज आर द ईयर्स फॉर लाइकली फर्म इज गोइंग टू अर्न सेम प्रॉफिट। हम उन ईयर्स को नंबर ऑफ ईयर्स परचेज मानते हैं जिनमें हम ये मान लेते हैं कि फर्म इतना ही प्रॉफिट उन एक्सपेक्टेड ईयर्स में ही कैलकुलेट करने अर्न करने वाली है। ये ईयर्स 1, 2 या 3 भी हो सकते हैं। तो इट विल बी गिवन इन द क्वेश्चंस नंबर ऑफ ईयर्स परचेज, नंबर ऑफ ईयर्स परचेज these refer to years for which firm is likely to earn same profit। Okay, तो एवरेज प्रॉफिट divide multiply by number of years purchase. Average profit will be calculated by normal profit of the considered year divided by number of considered years, and number of years purchase will be given in the questions। तो इस तरह से हम हमारा गुडविल वैल्यूएशन कर लेंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर नॉर्मल प्रॉफिट कैलकुलेट करना। हाउ डू वी कैलकुलेट अवर नॉर्मल प्रॉफिट? लेट्स अंडरस्टैंड। Normal profit will be calculating by excluding the abnormal incomes and including the abnormal losses। हम अपने प्रॉफिट्स में जो भी पास्ट प्रॉफिट हमारे होंगे उन पास्ट प्रॉफिट में से जब हम अपने एबनॉर्मल इनकम को एक्सक्लूड कर देंगे और अपने एबनॉर्मल लॉसेस को इंक्लूड कर लेंगे तो हमारा नॉर्मल प्रॉफिट कैलकुलेट हो जाएगा। क्योंकि हमारा नेट प्रॉफिट ऑलरेडी एबनॉर्मल गेन को ऐड कर चुका है और एबनॉर्मल लॉसेस को लेस कर चुका है। बट फॉर कैलकुलेटिंग कैलकुलेटिंग द वैल्यू ऑफ गुडविल वी नीड नॉर्मल प्रॉफिट, सो वी हैव टू एलिमिनेट ऑल द एबनॉर्मल आइटम्स। सो वी विल एक्सक्लूड द एबनॉर्मल इनकम। वो एक एबनॉर्मल इनकम जो ऑलरेडी हमारे प्रॉफिट में शामिल है उसे हम वापस हटा देंगे, हम एक्सक्लूड कर देंगे, और वो लॉस जो हम ऑलरेडी चार्ज कर चुके हैं, लेस कर चुके हैं, उसे हम वापस ऐड कर देंगे। सो फॉर कैलकुलेटिंग नॉर्मल प्रॉफिट सम एडजस्टमेंट्स आर डन, लाइक
सबसे पहले हम अपना प्रॉफिट या लॉस लेंगे पास्ट शेयर का, देन वी विल ऐड। यहाँ पर हम अपने सारे एबनॉर्मल इनकम्स जो हमने इसमें से लेस कर दी, सॉरी ऑलरेडी ऐड कर दी हैं, वो हम लेस करेंगे। हम एबनॉर्मल इनकम्स लेस करेंगे। तो यहाँ पर है फर्स्ट एबनॉर्मल गेन्स। एबनॉर्मल गेन्स लाइक आपको प्रॉफिट हो सकता है ऑन सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स। किसी भी फिक्स एसेट से होने वाला प्रॉफिट या लॉस जो होता है वो आपके लिए एबनॉर्मल है। अगर प्रॉफिट है तो एबनॉर्मल गेन है, लॉस है तो एबनॉर्मल लॉस है। प्रॉफिट है तो इसे हम अपने P&L में जो प्रॉफिट शो किया है उसमें हम लेस कर देंगे, अगर लॉस है तो उसे हम ऐड करेंगे। फिलहाल एबनॉर्मल गेन। सेकेंड, ओवर वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक एंड undervaluation of opening stock. Overvaluation of closing stock or undervaluation of opening stock will be deducted from the profit. Why? क्योंकि closing stock जो होता है वो आपकी क्रेडिट साइड में होता है, और closing stock को ज्यादा दिखाने का मतलब है आपने अपने प्रॉफिट को अननेसेसरी इंक्रीज कर दिया है, या अपने प्रॉफिट क्लोजिंग स्टॉक को ओवर वैल्यूड करने की जगह ओपनिंग स्टॉक अंडर वैल्यूड कर लिया, यानी आपने अपने प्रॉफिट को यहाँ पर भी इंक्रीज शो कर दिया है। तो आपका प्रॉफिट जो है वो एक्सेस दिखा रहा है, तो दिस एक्सेस विल बी डिडक्टेड। इसकी वजह से जो प्रॉफिट हमारा अननेसेसरी इंक्रीज हो गया है वो हमें वापस लेस कर देना है। थर्ड, नॉन रिकरिंग एक्सपेंसेस। सॉरी, नॉन रिकरिंग इनकम्स, ऐसे इनकम्स जो अब आगे होने की पॉसिबिलिटीज नहीं है। नेक्स्ट, इनकम फ्रॉम ट्रेड इन्वेस्टमेंट। किसी भी इन्वेस्टमेंट से होने वाली इनकम आपके लिए एबनॉर्मल इनकम होती है, उसे भी हम वापस लेस करेंगे। लाइक आपको कहीं से आपको प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट होता है, या फिर आपको कहीं से इंटरेस्ट रिसीव होता है, तो ये सब आपकी ट्रेड इन्वेस्टमेंट की इनकम है जो वापस हमें लेस कर देनी है। प्रॉफिट इन्हें ऑलरेडी ऐड कर चुका है, हम इन्हें लेस करेंगे। पार्टनर्स रेम्यूनरेशन। अगर आपने अपने किसी भी पार्टनर को रेम्यूनरेशन डिसाइड किया है और ये हमने अपने प्रॉफिट में से डिडक्ट नहीं कर रखा है, इफ इट इज नॉट डिडक्टेड, तो फॉर कैलकुलेटिंग नॉर्मल प्रॉफिट इट मस्ट बी डिडक्टेड, क्योंकि ये आपका नॉर्मल एक्सपेंसेस है एंड इट शुड बी डिडक्टेड फ्रॉम योर प्रॉफिट्स। बस प्रॉफिट ने इसको डिडक्ट नहीं कर रखा है। अगर ये ऑलरेडी डिडक्टेड है तो हम इसका कोई एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, लेकिन फर्म ने अगर इसको डिडक्ट नहीं कर रखा है तो इसे भी फर्म में के प्रॉफिट में से डिडक्ट किया जाना चाहिए। नेक्स्ट, एनी फ्यूचर एक्सपेंसेस, जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है लाइक इंश्योरेंस प्रीमियम। तो ये भी आपकी फर्म में से डिडक्ट किए जाने चाहिए। तो these are some items will be deducted from your profits for calculating normal profits. First, any abnormal gain, overvaluation of closing stock or undervaluation of opening stock, non-recurring incomes, income from trade investment, partners remuneration if it is not deducted, then any future expenses like insurance premium if it is not deducted from your profit. तो ये सब आपको लेस कर देने हैं. Now some items will be added as abnormal losses. We will add फर्स्ट, जैसे एबनॉर्मल गेन आपने लेस किए हैं वैसे ही एबनॉर्मल लॉस आपको वापस ऐड कर देने हैं. लाइक आपको लॉस बाय फायर हो गया, लॉस बाय थेफ्ट हो गया, लॉस बाय फायर, लॉस बाय थेफ्ट और लॉस ऑन सेल ऑफ एनी फिक्स्ड असेट्स.
तो ये सब आपको वापस ऐड कर देने हैं। प्रॉफिट इन्हें लेस कर चुका है, हम इन्हें वापस ऐड करेंगे क्योंकि हमें नॉर्मल प्रॉफिट कैलकुलेट करना है। और नॉर्मल प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए हमें अपने प्रॉफिट फॉर द ईयर में से सारे एबनॉर्मल आइटम्स जो हैं वो डिलीट कर देने हैं। सेकंड, नॉन रिकरिंग इनकम हमने लेस की थी, तो नॉन रिकरिंग एक्सपेंसेस हम ऐड करेंगे। नॉन रिकरिंग एक्सपेंसेस। ओवर वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक अगर लेस होता है बिकॉज इट इंक्रीज योर प्रॉफिट, तो दिस टाइम ओवर वैल्यूएशन ऑफ ओपनिंग स्टॉक और अंडर वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक, अंडर वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक जो होगा वो हमें वापस ऐड करना है, क्योंकि ओपनिंग स्टॉक का ओवर वैल्यूएशन करके आपने अपने प्रॉफिट को अननेसेसरीली कम शो किया हुआ है, या फिर अगर आपने क्लोजिंग स्टॉक अंडर वैल्यूएशन कर रहे हैं तो भी आपने प्रॉफिट को आपने कम शो कर रखा है, तो इस प्रॉफिट को वापस इंक्रीज किया जाना चाहिए। नेक्स्ट एंड लास्ट, कैपिटल एक्सपेंडिचर चार्ज्ड एज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। जब आप अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू मान लेते हैं तो इसकी वजह से भी हमारा जो प्रॉफिट होता है वो अननेसेसरी डिक्रीज हो जाता है, तो इसे भी हमें इंक्रीज कर देना है। कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आप अपनी लास्ट ईयर क्लास में सीख चुके हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर विच आर इनकर्ड ऑन द परचेज ऑफ एनी फिक्स्ड एसेट्स। किसी भी एसेट्स रिगार्डिंग जो भी एक्सपेंडिचर होते हैं दे आर नोन एज कैपिटल एक्सपेंडिचर। और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो हमारे डे बाय डे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होते हैं। तो अगर आपने किसी कैपिटल एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू मान लिया तो इसका मतलब आपने उसे बैलेंस शीट में शो करने की जगह P&L में शो कर दिया है, जबकि कैपिटल एक्सपेंडिचर आर ऑलवेज ट्रांसफर टू बैलेंस शीट। लाइक मैंने कोई एसेट्स परचेज की और उसे मैंने बैलेंस शीट में शो करने की जगह अपने P&L में शो कर दिया, तो यहाँ पर मेरा प्रॉफिट अननेसेसरी कम हो गया है, तो मुझे वापस ऐड करके अपने प्रॉफिट को नॉर्मल कंडीशन में लेकर आना है। तो फॉर नॉर्मल प्रॉफिट कैलकुलेशन वी आर टू सम आइटम्स डिडक्टेड फ्रॉम द प्रॉफिट एंड लॉस ऑफ द पास्ट ईयर और सम आइटम विल बी एडेड। After calculating normal profit, we will calculate our average profit, and by multiplying the average profit to number of years purchase, we will find our value of the goodwill. नॉर्मल प्रॉफिट कैलकुलेट करने के बाद हम अपना एवरेज प्रॉफिट निकाल लेंगे और जैसे उसे नंबर ऑफ ईयर परचेज से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे सामने हमारी गुडविल आ जाएगी। अब इसे हम समझते हैं एक क्वेश्चन एग्जांपल्स के थ्रू। लेट्स टेक वन एग्जांपल लाइक goodwill is valued at 3 years purchase. 3 years purchase. These are our number of years purchase of average profit of last 5 years. हमें लास्ट 5 years के बेसिस पर अपना गुडविल वैल्यूएशन करना है and the profits are 2011 50,000 profit. In 2012 we suffered a loss of rupees 20,000. 2013 10,000 profit. 2014 60,000 profit, and in 2015 80,000 profit. So 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, these are our past 5 years, and on the basis of these years we are to calculate our goodwill for 3 years purchase. So first of all we will calculate our average profit. Goodwill equals to average profit multiply of number of years purchase. तो हम निकालेंगे पहला अपना एवरेज प्रॉफिट।
यहाँ पर हमें कोई एडजस्टमेंट गिवन नहीं है रिगार्डिंग एबनॉर्मल लॉसेस और इनकम, तो हम अपने प्रॉफिट को लेंगे 50,000 प्लस ये हमारा लॉस है, तो इसे हम ब्रैकेट में लेंगे एज अ नेगेटिव 10,000 प्लस 60,000 plus 80,000 divided by number of years, and number of years are 5. The total amount will be 1,80,000 and divided by 5, 36,000. So our average profit is 36,000. Average profit will be multiplied by number of years purchased, that are given 3 years. In this way, we have got the value of goodwill 1,08,000. The value of goodwill, our goodwill is 1,08,000. So it is the simplest and widely followed method. So through this method, we calculate first our average profit and then multiply it by number of years purchase, and the value of goodwill is 1,08,000. सिंपली आपको सिर्फ अपने प्रॉफिट्स का एवरेज निकालना है और एवरेज को नंबर ऑफ ईयर जो हमेशा आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करेगा उससे मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करते ही आपके पास आपकी गुडविल आ जाएगी। बस ध्यान रखना है कि जब हम ये प्रॉफिट कंसीडर करते हैं तो इस प्रॉफिट में कोई भी एबनॉर्मल इनकम या लॉसेस चार्ज नहीं होने चाहिए। अगर ऐसा हो गया है तो पहले हमें अपना नॉर्मल प्रॉफिट कैलकुलेट करना है, देन वी आर टू कैलकुलेट अवर वैल्यू ऑफ गुडविल। तो अब मैं क्वेश्चन लेती हूँ जहां पे कुछ एडजस्टमेंट्स हैं मेरे पास। Like this time we could